तो यार आज मैं अपने एनिमल हाउस में इसलिए आया हूँ ताकि अपने इस असील मुर्गे को पैक कर सकूँ, क्योंकि ये लाहौर जा रहा है, सेल हो गया। तो मैंने इसको टोकरी में रखा, साथ ही ये निकल गया। इसको पकड़ा पकड़ा तो ये आसानी से जाता है, लेकिन टोकरी में रखते हुए बेकाबू हो जाता है। बड़ी मुश्किल से इसको टोकरी में रखा, और इस टोकरी में इसलिए रखा है क्योंकि ये चारों तरफ से खुली है और हवा क्रॉस होगी। गर्मी पड़ी, इतनी गर्मी में जानवर वैसे ही मर सकता है, इस वजह से इसको इस टोकरी में रखा है। और जैसे ही ऊपर फ्लेक्स रखी है तो ये तो फ्लेक्स के साइड से भी मुंह निकाल रहा था, इस वजह से दो बंदों का काम था, अकेले बंदे का काम नहीं था इसको पैक करना। जैसे इसको पैक कर लिया, फिर इसको एक दफ़ा चेक किया कि ये ईजी है, और जैसे ये पैक हो गया तो इसको लेके इसकी मंजिल पर पहुंच गए हम।